तो देखो अभी यहाँ पर हम लोगों ने आग लगाया है, ठीक है। और देख सकते हो ये जितने भी पक्षी है ना, ये सारे सारे यहाँ पर आ गए हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इनसे गर्मी मिल रही है इन लोगों को, देख लो। और एक नहीं, बहुत ज्यादा है, ये देखो। आप जहाँ पर देखोगे वहां पर जो है पक्षी है जो बैठे हुए हैं। पहले वहां पर आग लगाया गया था तो वहां पर देखो, वहां पर पक्षी बैठे हुए हैं। और अभी यहाँ पर लगाया गया तो देख लो, ये सभी यहाँ पर आकर के बैठ गए, क्योंकि हवा का रूट जो है उधर में है, तो जितने भी गर्मी है वो उधर मिल रहे हैं, देख सकते हैं।